तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल जिसका नाम है दी अलोन राइडर। तो भाई क्या हाल है सबका। तो भाई स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तो भाई आज है भाई 31 दिसंबर 2024 का। ठीक है, तो भाई ये लास्ट व्लॉग होने वाला है 2024 का। ओके, और ये अपलोड तो होगा भाई नए साल पे ही। ठीक है, तो भाई ये लगा है एससी प्रोजेक्ट अपना कस्टम एग्जॉस्ट। इसके बारे में मैं बताने वाला हूँ अभी के लिए। ठीक है, राइड तो बाद में करते हैं। मैंने इसके बारे में बताया था पिछले वीडियो में। और अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा होगा तो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इंस्टा का भी, वहाँ भी फॉलो कर सकते हो, और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उस वीडियो का भी। ठीक है, जब मैंने इसको मॉडिफाइड वगैरह करवाया था, कैसे हुआ था, सारा चीज़ उसमें दिख जाएगा आपको। ओके, और भाई इसका प्राइस बता दूँ, और उससे पहले बता दूँ भाई कि एससी प्रोजेक्ट इतना लाउड है भाई। और ये बाइक है भाई 200 सीसी। ठीक है, KTM RC 200। ठीक है, तो भाई बहुत ही ज़्यादा लाउड है भाई। मैंने तो लगा लिया, बट मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है, क्योंकि भाई पुलिस वगैरह का सीन थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है। ठीक है, मतलब अभी मेरा चालान भी कर चुका है। पिछला वाला वीडियो आप चेक कर लेना। ठीक है, तो भाई ये एससी प्रोजेक्ट आपको 2000 पे मिल जाएगा। ठीक है, 2000 पे ये आपको मिल जाएगा, और बैंड पाइप इसका 2000 का मिल जाएगा। और भाई इसको लगाया कैसे गया मैं इसको भी दिखा देता हूँ, अगर KTM वाले कोई हो तो। भाई यहाँ से इसका कैसे दिखाऊँ भाई, ये जो दिख रहा है ना, यहाँ से ये चेंज हुआ है। ठीक है, फुल सिस्टम इसी को बोल सकते हो। और ये स्टॉक का है। ठीक है, और जो स्टॉक एग्जॉस्ट था उसको निकाल दिया गया है बस। और यहीं से आपको ये कनेक्ट कर दिया गया है आराम से ये अपना एग्जॉस्ट यहाँ पे लग गया। ठीक है, थोड़ा सा भी हिल नहीं रहा है, बहुत ही मजबूती से। और भाई इसका जो क्वालिटी है भाई, एक नंबर लग गया, अच्छा खासा है भाई। ठीक है, बहुत अच्छी क्वालिटी है भाई, दोनों बहुत अच्छी क्वालिटी है। और इसकी आवाज़ मैं एक बार सुना देता हूँ। ठीक है, सारा चीज़ों ने तो भाई ये रहा कुछ साउंड बाइक का। ओके, और मैंने इस पे ब्रेक पैड वगैरह चेंज करवा दिए हैं, रियर और फ्रंट दोनों के। तो भाई अभी चलते हैं डायरेक्ट मोटोलॉजी सेटअप पर, और आपको भाई साउंड सुनाते हैं इस बाइक को राइड करके। ठीक है, ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा जहाँ तक मुझे लग रहा है। ओके, छोटी सी राइड रहेगी, बट आपको भाई साउंड की साउंड कर रहा हूँ, इस जो एग्जॉस्ट है इसकी आवाज़ ज़्यादा सुनने को मिलेगी। ओके, तो मैं इसी को सुनाने वाला हूँ, और वीडियो में कुछ खास होने वाला नहीं। और अगर आप लगवाना चाहते हो तो भाई लगवा लो, लगा सकते हो आराम से कोई भी एग्जॉस्ट, बट अपने रिस्क पे लगाओ। ठीक है, और माइलेज इसकी ड्रॉप हो चुकी है बहुत अच्छी खासी। अभी मैंने टेस्ट नहीं किया, अगर कमेंट करोगे तो भाई मैं वो भी टेस्ट करूँगा। ठीक है, और जल्दी से भाई 500 सब्सक्राइबर्स करवा दो यार। ठीक है, तो डायरेक्ट चलते हैं मोटोलॉजी सेटअप पर। तो भाई आ चुके हैं हम मोटोलॉजी सेटअप पर, और भगाते हैं थोड़ा। ओह भाई, स्पीड बढ़ाते ही रिएक्शन भाई, अपने रिस्क पे लगवाना है एग्जॉस्ट भाई। माइलेज भी ड्रॉप हो जाएगी, और शायद इंजन की वारंटी ख़त्म हो जाती है। ठीक है, कुछ डिसएडवांटेज है, बट साउंड का फील लेना तो भाई कर सकते हो। चलो भाई भाई भाई, ओहो भाई, आगे का जो ब्रेक है ना भाई, इतना लूज हो गया है, मतलब लूज हो चुका है, क्या लूज होना चाहिए। तो भाई ऐसा लगा जैसे ब्रेक काम नहीं कर रहा है। नया ब्रेक पैड है, थोड़ा सा पकड़ने में टाइम लगेगा। ठीक है, बाकी साउंड कैसा जा रहा है भाई, साउंड आपको कैसा लग रहा है भाई, कमेंट करके बताना। अभी तो मुझे हॉर्न बजाना भी नहीं पड़ रहा है ज़्यादा, क्योंकि भाई हॉर्न से ज़्यादा एग्जॉस्ट का साउंड है। ये देखो भाई, 5वीं गियर में चल रही है, 5वीं, और उस पर इतना लाउड है। लोग गालियाँ देते होंगे यार, मेरी खुद की दीदी बोल रही है कि लोग गाली देते होंगे।
मज़े आने चाहिए, मज़े। जब मैंने भाई KTM चला रहा था तो छपरी का टैग तो मिल ही गया था, तो मैंने कहा भाई एग्जॉस्ट भी लगा लेते हैं। मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। भाई इससे आगे हम नहीं जाएंगे ज़्यादा, क्योंकि आगे जो है ना भाई, रास्ता बहुत ही बेकार हुआ पड़ा है। कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है भाई, रोड वगैरह, हाईवे वगैरह, फ्लाईओवर वगैरह बन रहा है, तो ज़्यादा दूर तक नहीं जाएंगे हम। आप साउंड को बस फील करो थोड़ा, ठीक है। आई होप कि आपको साउंड अच्छे से जा रहा होगा। हम भगाते हैं, ठीक है। मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा, ठीक है। फोन आ रहा है भाई, फोन को रिसीव करना पड़ेगा। धर्मेंद्र, ओ भाई दोस्त का फोन, उठा उठा उठा। हेलो, हाँ भाई बोलो, कैसे कैसे याद कर लिए? अबे हम तो घर पे भाई, तुम बताओ कहाँ हो? हम भी तो घर पे। किसके? हमारे? हाँ। चल जुट्ठा, हमारे घर पे कहाँ से आ गए तुम? पटाखे मार रहे हैं थोड़े थोड़े से। भाई ओ मेरी जान। इतने रिएक्शन आ रहे हैं और इतना भाई मज़ा आ रहा है इसको चलाने में, मैं क्या बताऊं। बहुत मज़ा आ रहा है भाई, बहुत। तो भाई इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे, क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना है, ठीक है। और अभी चलते हैं भाई, दोस्तों से मिलते हैं अपने, जो कि भाई इतने महीने बाद मिलने वाला है। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके।